बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ शेयर करते हैं पालक गोश्त की रेसिपी। चिकन पालक बनाते हैं आज। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में मैंने 1 कप ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया और इसमें थोड़ा सा ज़ीरा और तड़के वाली जो गोल लाल मिर्च होती है उसको कड़कड़ा लिया। अब मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, उसको इस ऑयल में अच्छे से ब्राउन कर लेते हैं। तो देखिए जैसे ही प्याज का थोड़ा सा कलर चेंज हो गया, अब हम इसमें चिकन डाल लेंगे। चिकन मैंने 600 ग्राम लिया है और पालक जो है वो 1 किलो मैंने ली है। तो अब चिकन को अच्छे से इसमें थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, हल्का सा, कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। 1 से 2 मिनट के लिए जैसे ही इसको फ्राई कर लेंगे, अब इसमें शामिल करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि मैंने फ्रेशली तैयार किया है। तो इसको इसके साथ फ्राई कर लेंगे, ये चिकन की स्मेल भी ख़त्म हो जाए और अदरक पेस्ट का जो है, लहसुन पेस्ट का वो भी इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। अच्छे से इसकी बुनाई करेंगे, 2 से 3 मिनट तक बुनाई इसकी करते रहेंगे ताकि अच्छे से जो चिकन है वो इसमें फ्राई हो जाए और अदरक लहसुन की जो स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाए। तो अब देखें गोश्त का एक अपना जो पानी होता है उसने छोड़ना होता है, छोड़ चुका है चिकन और बबल्स बन रहे हैं, पानी खुश्क भी साथ साथ हो रहा है। अब इसमें शामिल करते हैं नमक, हाफ़ टेबल स्पून मैंने लिया है। आप हमेशा मैं कहती हूँ कि आप अपने जायके के हिसाब से नमक मिर्च इस्तेमाल किया करें। इसमें अब मैंने हल्दी पाउडर का इस्तेमाल किया है, हाफ़ टी स्पून। हमेशा सुरख मिर्च डालने से पहले हल्दी का जब इस्तेमाल किया जाता है तो अच्छा कलर आ जाता है और इसमें मैंने हाफ़ टेबल स्पून ही सुरख मिर्च का इस्तेमाल किया है। सुरख देगी मिर्च मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, इसका कलर बहुत अच्छा आता है। अब इसको अच्छे से भुनाई कर लेते हैं इसमें, ताकि चिकन के अंदर तक नमक मिर्च चली जाए। तो फिर 2 से 3 मिनट के लिए बुनाई हो गई। आप देखें ऑयल अच्छे से अलग होना शुरू हो गया, तो इसमें शामिल करते हैं टमाटर। आप पेस्ट भी बना सकते हैं और इस तरह भी रफली भी काट सकते हैं, जिस तरह आपको पसंद हो। इसमें इस स्टेज पे आके टमाटर शामिल करेंगे और 5 से 6 अदद हरी मिर्च जो मैंने बारीक साइज़ में काट ली थी वो इसमें शामिल कर लेंगे। अगर इसका पेस्ट बनाएँगे तो वो तीखापन थोड़ा ज़्यादा आ जाएगा, इसलिए हरी मिर्चों को मैं ऐसे ही बारीक-बारीक काट के डाल रही हूँ और फिर से भुनाई करते हैं। अब 3 से 4 मिनट के लिए मज़ीद भुनाई की। इसी बुनाई के दौरान भूनते हुए ही जो गोश्त है वो हाफ़ डन तकरीबन हो जाता है। अब मैंने जो पालक बारीक-बारीक काट के रखी हुई थी और अच्छे से इसको वॉश कर लिया था 3 से 4 पानी में, खुले वाले पानी में, उसको हम इसमें शामिल कर देंगे। मैंने पालक को बॉयल नहीं किया, इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है, बड़ी ग़िज़ाइयत होती है, तो बॉयल करने से वो सारी ज़ाया हो जाती है। हम इसी तरीके से बनाएँगे, आप देखिएगा कि बिल्कुल ऐसे लगेगी कि जैसे बॉयल करके बनाई हुई है और इस तरीके से अगर बनाएँ तो चिकन के अंदर तक इसका फ्लेवर भी जाता है और बहुत ही टेस्टी बनती है इस तरीके से, सारी ग़िज़ाइयत इसके अंदर रह जाती है। तो अब हम इसको पालक को शामिल करके 10 मिनट का ऊपर कवर दिया है ताकि पालक अपना पानी छोड़ दे। देखिए 10 मिनट गुज़र गए हैं, फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है। तो पालक अपना पानी छोड़ के खुश्क करने के करीब खुश्क भी हो रहा है पानी इसका, क्योंकि पालक में काफ़ी ज़्यादा पानी होता है, उसने छोड़ना होता है और चिकन को एक्स्ट्रा पानी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। चिकन उसी पानी में ही गल जाता है। तो देखें चिकन भी साथ-साथ गल रहा है और पालक जो है पानी अपना छोड़ चुकी है। हम बुनाई करते जाएँगे तो इसका पानी जो है वो खुश्क होता जाएगा। अब इसका जो मेन पार्ट है वो बुनाई है। इसके में 15 से 20 मिनट अच्छे से बुनाई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। स्टेज पे आके मैंने खुश्क धनिया पाउडर इसमें शामिल किया है और इसको मज़ीद भून लेते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले हम शामिल नहीं करेंगे, पालक का एक अपना फ्लेवर होता है, इसलिए पालक को हम उसके फ्लेवर के साथ ही पकाएँगे ताकि हमें न्यूट्रिशन भी मिले और अच्छे वाला टेस्ट भी मिल जाए। तो देखिए बुनाई जो है हमारी शुरू हो गई है, पानी खुश्क होता जा रहा है और ऑयल जो है वो अलग होना शुरू हो गया है। जैसे-जैसे हम भूनते जाएँगे पालक उतना ही मज़ेदार बनेगी। बस इसमें मेन काम भुनाई का है। आप पालक को जिस कदर अच्छे से भून लेंगे, पालक उतनी ही मज़ेदार तैयार होगी।
तो देखें आप ऐसे ही लग रहा है जैसे बॉयल करके अंदर ऐड की हुई है। जब आप पालक को बारीक-बारीक काट लेंगे तो आपको बॉयल करने की ज़रूरत नहीं रहती। तो पालक हमारी बहुत ही देखने में खूबसूरत लग रही है। देखिए पानी इसका बहुत खुश्क हो चुका है। मैं फिर भी इसको 3 से 4 मिनट तक भूनती रहूँगी और इसमें चम्मच मसलसल हिलाते रहेंगे ताकि नीचे बर्तन को ना लगे। और इस स्टेज पे आके आपने ख़ास ख़्याल रखना है कि सब्ज़ी नीचे ना लगे। देखें जी पालक हमारी डन हो चुकी है, अब डिश आउट कर लेते हैं। तो देखें माशाल्लाह से किस कदर खूबसूरत लग रही है, इतनी प्यारी इसकी खुशबू आ रही है। बड़ी ही ऑथेंटिक और आसान सी, सादा सी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, दूसरों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।